बच्चों देखो देखो ये बड़े डंडा लेकर यहाँ पर क्यों खड़ा है। और देखो देखो यहाँ पर एक इसका दोस्त भी खड़ा है। ओए तुम दोनों यहाँ पर क्या बातें कर रहे हो और तुम दोनों कहाँ जा रहे हो। ओ दोस्तों देखो देखो ये बड़े कहाँ जाने लगा। और देखो ये इसका घुमक्कड़ दोस्त भी जाने लगा दोस्तों। ओ वाह दोस्तों देखो देखो बड़े तो अपने एनिमल फार्म में आ गया। देखो देखो यहाँ पर कितने सारे एनिमल्स हैं, काऊ, हॉर्स, और यहाँ देखो यहाँ पर तो छोटे छोटे एनिमल्स भी हैं। देखो दोस्तों इसने तो यहाँ पर एक नया काऊ सेट बनाया है। और देखो एक ट्रैक्टर और ट्रॉली भी खड़ी है दोस्तों। ओए बड़े तुम इन एनिमल्स को लेकर आज जंगल जा रहे हो क्या? Oh yes. देखो बड़े ने तो यस बोल दिया। ओए तो चलो चलो जल्दी से इन एनिमल्स को लेकर जाओ। देखो देखो काऊ और हॉर्स तो जाने लगे। ये रेड वाली सेप भी आ गई और ये देखो व्हाइट वाली सेप, और यहाँ देखो एक और काऊ। और देखो देखो दोस्तों ये छोटे छोटे एनिमल्स को तो नहीं लेकर जाएंगे वरना शेर एर आ गए जंगल में तो इन्हें खा लेंगे। ओए चलो निकलो जल्दी से। वाह दोस्तों देखो देखो सारे एनिमल्स तो जंगल आ गए। देखो देखो ये सारे यहाँ पर खाना खा रहे हैं दोस्तों। और देखो ये बड़े कहाँ चला गया। ओए चलो चलो ढूंढते हैं उसे। देखो देखो दोस्तों ये बड़े तो यहाँ पेड़ के नीचे छाए में खड़ा है। और ये क्या इसका घुमक्कड़ दोस्त भी इसके साथ आ गया। ओए बड़े चलो चलो यार आ जाओ आ जाओ। और एनिमल्स को देखो। ओए ये क्या देखो धूप में आते ही गिर गया। ओए चल चल खड़े हो जा यहाँ पर। ओ दोस्तों देखो देखो यहाँ पर जंगल में तो कुछ है। ओए ये देखो। ओए चलो चलो इसके घुमक्कड़ दोस्त को लेकर आते हैं और उससे भी दिखाते हैं। ओए चल चल जल्दी से आजा। और देख देख यहाँ पर तो कुछ है। ओ गाइस चलो थोड़ा और आगे देखते हैं। ओए देखो देखो यहाँ पर भी कुछ है गाइस। ओ वाह देखो देखो इसमें तो 333 नंबर लिखा है। और ये देखो यहाँ पर भी कुछ दिख रहा है दोस्तों। ओए चलो चलो अब किसी को बुलाना पड़ेगा। ओए बड़े चलो जल्दी से अपने छोटे भाई को बुलाओ। देखो देखो दोस्तों ये रहा छोटे। वाह दोस्तों इसने तो एक फावड़ा भी लिया है। चलो इसे पहुंचाते हैं जंगल जल्दी से। देखो दोस्तों अब ये कैसे पहुंच जाएगा जंगल। वाह दोस्तों देखो देखो छोटे तो जंगल पहुंच गया। ओए दोस्तों अब इन एनिमल्स को यहाँ से हटाना पड़ेगा। ओए बड़े चलो जल्दी से इन एनिमल्स को हटाओ। अरे अरे घुमक्कड़ भाई तुम भी आ जाओ और जल्दी से इन एनिमल्स को हटाओ यहाँ से, तभी तो हम इन्हें निकाल पाएंगे। ओए हॉर्स चलो चलो आ जाओ जल्दी से यहाँ से। ओ गाइस देखो देखो सारे एनिमल्स जंगल के बाहर आ गए। चलो चलो अब हम फावड़ा उठाते हैं और देखते हैं दोस्तों यहाँ पर क्या गड़ा हुआ है। ओ गाइस देखो देखो ये तो एक व्हीकल है। वाह दोस्तों ये तो सीएनजी ऑटो रिक्शा मिल गया। नाइस ऑटो रिक्शा। चलो चलो दोस्तों इसे यहाँ पर रखते हैं। अरे अरे देखो देखो ये छोटे तो गिर गया। ओए चल चल छोटे उठ जा यार, नाराज मत हो, चल यहाँ पर खड़े हो जा। और अब हम दूसरा चीज देखते हैं ये क्या हो सकता है। चलो चलो इसे भी जल्दी से बाहर निकालते हैं। ओ वाह दोस्तों देखो देखो ये तो एक रोड रोलर है। वाह इससे तो अब रोड बनाएंगे। ओए चलो चलो अब जल्दी से और आगे चलते हैं और इसे भी बाहर निकालते हैं। देखते हैं अब क्या मिलता है यहाँ पर। वाह गाइस देखो देखो ये तो एक मिनी ट्रक है। नाइस चलो इसे भी यहाँ पर रखते हैं। वाह दोस्तों आज बड़े और छोटे को तो जंगल में बहुत सारे व्हीकल्स मिल गए।